वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? तो दोस्तों आज मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूँ, ठीक है। अगर आपने अपनी बाइक बचानी है तो भाई आप हमारी बात मान लें, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये BMW का लोग है, इसका नाम BMW है, ठीक है। आप इसकी डब्बी भी देख सकते हैं, ये इसका नाम BMW, ठीक है, ये देखें। तो अगर आपने अपनी बाइक बचानी है तो भाई ये कुछ लोग लगवाए हैं BMW वाला। तो अगर आपके पास ये वाला लोग है इस तरह का, तो इस तरह को भाई आप उतार के फेंक दो, ठीक है, फेंक के वो जाए, ठीक है। तो आप ये लगवाएंगे तो भाई आपकी बाइक बच जाएगी। ओके, अल्लाह हाफिज़। यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। बाय।